गुड इवनिंग एवरीवन, अ वार्म वेलकम टू ऑल पेरेंट्स. सो सुमित जी, यू हैव टू वेलकम एवरीवन. दिस इज अ टीजर सेशन विच वी आर हैविंग इन 15-20 मिनट्स, इन विच वी आर हैंड होल्डिंग द स्टूडेंट्स एज करियर काउंसलिंग इज सो इम्पोर्टेंट एंड देयर लाइफ ऑल्टरिंग कॉन्वर्सेशन इज हैपनिंग टूडे. And it is 1 year mentorship which you propose, and I also look forward at Smart Natives and Novo Leaders, because this is something gold which the students and parents need to really look forward for creating a future in a creative and powerful way. So somewhere if I say ki we are going to use, this session is going to be in English and Hindi, we are going to use mind sanitizer today to have something out of the box being discussed. And as we are using sanitizer, the brain is the most powerful place from where every creation happens, and then our body follows. So believe me, we are going to talk about your life today. So we'll start quickly by welcoming everyone. We have a 10th class student, we have a 7th class youngster, say hello. We have Kritika of 9th standard. We have Lucky. He will introduce. He's in college, I guess, or he has finished his college. He will introduce later. ये career की बात कर रहे हैं. हमारे साथ एक expert who had been at leadership position and more than 25 years of experience. And the founder of Novo Leaders is in front of me with such a powerful course which you are offering, because I am mesmerized by the pathway. And my children, Ayan and Zara, are actually, you have just interacting with them, and they are also following, you know, your mentorship, and I feel lucky for it. So I want more people to be lucky and privileged. So everyone, Sumit ji, aap bhi thoda sa bataiyega whenever we are coming to you, whenever you see a suited chance during the session. तो मेरा मुझे ये पूछना है कि करियर आपको क्या लगता है वर्धन. सबसे पहले हम वर्धन से पूछेंगे, देन कृतिका, देन लकी, देन त्वेषा. सो व्हाट डू यू फील, व्हाट इज करियर? अ जॉब और अ प्रोफेशन व्हिच वी टेक अप आफ्टर वी कंप्लीट आवर एजुकेशन. एंड करियर इज बेसिकली अ वे टू अर्न अ लिविंग इन द फ्यूचर. या Kritika, all answers are right. To me, career is a sort of profession in which we are earning, and we are getting our mindset there that we have to do this, and we are getting a happiness also. Thank you, Vardhan, Kritika. Lucky, आपको क्या लगता है करियर क्या है? हेलो एवरीवन, यू आर ऑडिबल. करियर के लिए जो हम अपने एजुकेशन पूरी करने के बाद, यू आर ऑडिबल. थैंक यू सर, थैंक यू. एजुकेशन पूरी करने के बाद जो भी हम रोजगार ढूंढते हैं या जॉब ढूंढते हैं सर्वाइव करने के लिए लाइफ में, अपनी फैमिली के लिए, और जो भी हमसे लोग जुड़े होते हैं, जो हम पर डिपेंडेंट होते हैं उनके लिए, तो जो भी हम करना चाहते हैं लाइफ में, जो हम अचीव करना चाहते हैं एज अ कैरियर, कि हम सर्वाइव कर सकें, एक अपना लिविंग स्टैंडर्ड जो हो वो अच्छा कर सकें, तो उसके लिए जो वो कैरियर. थैंक यू लकी. त्वेषा, आपको क्या लगता है करियर को कैसे, क्या बोल सकते हैं हम, क्या है career? Is a like a maximum percent of a life, and it tells us about our interest and choices. Yes. And another thing, Sumit ji, which I want to ask now only, so that we have, you can attend this particular domain also. Vardhan, career ke bare mein kis kis ne aapse, आपसे बात करते हैं करियर के लिए? Who are the people who actually guide you or talk to you about career? Everybody will answer in this, that same thing. Same after Vardhan, Kritika.
करियर के बारे में, जैसे स्कूल में हमारे काउंसलर्स होते हैं, स्कूल की टीचर्स बात करती है, और सब्जेक्ट चॉइस से पहले जिनसे हम मिलते हैं कि वो हमें हमें करियर के बारे में बताते हैं कि तुम्हें ये करना है तो ये सब्जेक्ट्स लो, वो करना है तो ये लो, है ना। और गूगल यूट्यूब पर और इंस्टाग्राम पर बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स होते हैं जो करियर पाथ सबके लिए क्लियर करते हैं, तो उनसे मैंने सुना है बहुत बार। और फिर मम्मा, मेरे पेरेंट्स और मेरे रिलेटिव्स मुझसे बात करते हैं कि ये करियर करो, वो करियर लो, ये बेटर है, वो बेटर है, ये सुना है मैंने। कृतिका, करियर के बारे में मैम बेसिकली लाइक स्कूल में फ्रेंड्स कभी कभी बातों बातों में पूछ लेते हैं कि क्या बनोगे, एंड फिर टीचर्स होती हैं कि यू कैन टेक माय हेल्प इन चूजिंग सो एंड सो फॉर सो करियर, एंड मैम इन लाइक दिस, एंड आफ्टर अ सर्टेन एज रिलेटिव्स आल्सो आस्क दैट व्हाट डू यू वांट टू बिकम, एंड यू कैन बिकम दिस, एंड दे गिव देयर पर्सनल चॉइस, सो दिस इज ओनली द थिंग. लकी, आपसे करियर के बारे में किसने बात की? कौन कौन से रिलेशनशिप्स हैं जिनमें ये डिस्कशन करते हैं आप? करियर के बारे में जब 5th 6th 7th में पढ़ते थे तो सभी लोग क्लास में बड़ी चर्चा किया करते थे कि कौन क्या करेगा, क्या किस फील्ड में करियर बनाना चाहता है। लेकिन आफ्टर 10th, जहाँ तक मुझे याद है, तो हमसे क्या था कि पेरेंट्स ने एक बात की है, और मेरी बुआ जी हैं वो मुझसे बात की हैं, मेरे चाचा जी हैं वो किए हैं, और अभी जो मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म में मैं एज अकाउंटेंट पार्ट टाइम जॉब कर रहा हूँ, तो जो हमारे सीए सर हैं वो काफी इस बारे में चर्चा करते रहते हैं। जब भी उनको टाइम मिलता है वो यही पूछते हैं कि आगे का प्लान क्या है, क्या करना चाहते हो, क्या गोल्स हैं तुम्हारे। और मेरी जो डिजिटली ट्रेनिंग चल रही है, जो हमारे मेंटर्स हैं सर, वो भी उनसे भी इस बारे में चर्चा होती रहती है करियर को लेकर। और बाकी जो मिलता है आपसे भी जब बात होती है तो करियर को लेकर ही होती है। थैंक यू. त्वेषा, यस मैम. अभी तो मैम मुझे आप तो अभी होती है क्या आपसे बात 7th में? यस मैम मुझे तो बहुत लोग कहते हैं कि हाँ आप ये अच्छा करते हो, आप ये कर लो, आप ये अच्छा करते हो, आप आईपीएस बन जाओ, आप ये कर लो, बट मैं तो अपने मतलब दिमाग और दिल की सुनती हूँ कि जो मुझे बनना है वो बनूंगी. यस सुमित जी, कितने प्यारे थैंक यू। जवाब, देखिए. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, एक से बढ़कर एक जवाब है। और करियर और जॉब का जो डेफिनेशन है, जो शुरुआत है, आप कोई भी एक ऐसा काम करना शुरू करें जिससे कि आप पैसा कमाएं, उसे नौकरी कहते हैं, या उसे बिजनेस कहेंगे, या उसे हम कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर काम, या कंसल्टिंग करके काम, या कोई भी तरीके से पैसा कमाना, वर्दी तरीके से, आप बेगिंग स्टीलिंग रॉबिंग करके, चीटिंग करके नहीं, वर्दी तरीके से पैसा कमाना, इस टाइप ऑफ अर्निंग इनकम। तो करियर जो हम कहते हैं वो एक लॉन्ग टर्म प्लान होता है। करियर का मतलब है एक लॉन्ग टर्म प्लान। मैं अगर कोई काम करना शुरू करूं जिसमें कि पैसा आ रहा है शॉर्ट टर्म के अंदर आ रहा है, वो करियर नहीं कहला सकता। कोई ऐसी चीज जो मैं 2, 5 साल, 10 साल, 15 साल, 25 साल प्रैक्टिस करने की बात कहूँ, उसे करियर कहते हैं। सो बच्चों को करियर सिलेक्शन की हम बात ऐसे समय कर देते हैं जब वो 10th और 12th स्टैंडर्ड में होते हैं, जबकि उन्हें दुनिया के बारे में बहुत कुछ पता नहीं होता है, राइट। और बच्चों को पूछे क्या बनोगे तुम, क्या बनोगे मुन्ना, ये सवाल मतलब फर्स्ट स्टैंडर्ड से क्या केजी से शुरू हो जाता है। कहना शुरू कर देते हैं कि भैया तू क्या बनेगा, तू बड़ा होके यही बनना, हाँ ये ऐसा बनना। और माँ बाप के अपने खुद के सपने होते हैं जो वो बच्चों के ऊपर परोसना शुरू कर देते हैं, कई बार उसकी डिफिकल्टी भी होती है। और बच्चों को ये सवाल पूछना कि तू क्या बनेगा, तो उसके अंदर एक आंसर चाहते हैं सब, और ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। मैं एक ही क्यों बनूं, मैं एक से ज्यादा नहीं बन सकता क्या? इनफैक्ट सवाल माँ बाप का ये होना चाहिए बच्चों को कि तू क्या क्या बनना चाहता है, वॉट ऑल डू यू वॉन्ट टू बिगन। तब बच्चे बहुत सारे अलग अलग एंगल में सोचेंगे और फिर उसमें से चुनाव करेंगे, और ये सबसे महत्वपूर्ण है। आपके लिए 7th स्टैंडर्ड में त्वेषा आप हैं, तो आप बिल्कुल राइट एज पे हैं। इवन कृतिका बिल्कुल राइट एज पे है 9th स्टैंडर्ड में, अभी आप दुनिया के सारे करियर्स के बारे में बात कर सकते हो, सोच सकते हो, और फिर बोल सकते हो ये नहीं बनना, ये नहीं बनना, ये नहीं बनना, इतना बड़ा मीनू बाकी, अब इसमें से मैं चुनूंगा। दैट इज द राइट वे टू डू। काफी सारे बच्चों से बात होती है तो वो दिल से पहले दिन से नहीं, मुझे तो आईएएस बनना है। क्यों बनना है? नहीं बस बनना है। क्यों बनना है? 4 बार 3 बार सवाल पूछो तब जाके निकलता है, नहीं मम्मी पापा चाहते हैं। देखा, अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है, लेकिन क्या यही एक कारण है करियर चूज करने का? ये एक सवाल हमने हमेशा पूछना चाहिए।
सो बिल्कुल सही कि आप क्या करना चाहते हैं, करियर क्या है, तो इट इज वन ऑफ द सोर्स ऑफ अर्निंग, पर मैं जीवन भर अर्निंग करना चाहता हूं, ये बात सही है, लेकिन अर्निंग करने के साथ में दो चीजें और इंपॉर्टेंट है। एक चीज है जो मुझे अच्छा लगता है क्या, जो मेरे हिसाब से लकी ने कहा कि मैं अच्छा करता हूं क्या, त्वेषा ने कहा मेरे इंटरेस्ट और चॉइसेस उसके रिलेटेड हैं क्या, तो ये सेकंड पॉइंट इक्वली इंपॉर्टेंट है कि मुझे क्या करना पसंद है। काफी लोग सिर्फ इसी पॉइंट पर रहते हैं कि मुझे क्या करना पसंद है, पैसा आएगा कि नहीं आएगा उसका विचार ही नहीं करते हैं। सो करियर की डेफिनेशन, पैसा कमाना जो मुझे पसंद है, जिसमें मुझे आनंद आता है वो। अगर ऐसा नहीं हो तो काफी सारे माँ बाप को आपने देखा होगा, अंकल आंटियों को देखा होगा, वो काम करके इतना थक के आते हैं कि गाली देते हैं, हे भगवान ये काम, और उसके बाद में वो ब्रेक्स चाहते हैं बहुत सारे, राइट। तो उस प्रकार का अपने जीवन में ना हो या ख्याल रखें कि काम करने में मजा आए। मुझे याद है पिछले 25 साल के जीवन में शादी के बाद मैंने शादी के का ब्रेक ली के अलावा मैंने शायद सिर्फ 3 ही ब्रेक्स लिए हैं, छुट्टी ली है, क्योंकि मुझे ये काम में बहुत मजा आता है। फैमिली वाले गाली देते हैं पर मुझे वो छुट्टी ही लगती है, पर काफी सारे लोग ऐसे हैं जो हर सैटरडे संडे वीकेंड पे छुट्टी लेना चाहते हैं या हर रोज शाम को ब्रेक चाहते हैं, काम से भूलना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि उनको काम में मजा नहीं आता है। सो वो काम जिसमें आपको मजा आए और जिसमें पैसा आए, ये दो। और तीसरी चीज है, आप किसमें सब अच्छे हैं, वॉट यू आर गुड एट, क्योंकि अगर आप गुड नहीं हैं, विदिति, वी बढ़िया कैन सी नहीं हैं, यू, तो वो विदिति, यू मीडियोकर हो कैन, जाते हैं। या यू यू कैन कैन स्विच कीप ऑन अ योर मीडियोकर। वीडियो, वी कैन सी यू। सो तीसरी चीज है कि आप किस चीज में अच्छे हैं, वो भी आपके करियर डिसीजन में जरूरी है, और ये थोड़ा सा डिफिकल्ट सवाल हो जाता है, राइट। अब लकी को क्या पता था 12वीं करते समय कि मैं अकाउंटिंग में अच्छा हूं, उसने कोई हिसाब किताब बही खाता किया था, पर उसने वो डिसीजन लिया तो कहाँ से लिया? अगर मुझे नंबर्स पसंद है, अगर मुझे कुछ करना पसंद है, जैसे अभी हमारे त्वेषा ने कहा या कृतिका ने कहा कि जो दूसरे लोग आते हैं और कहते हैं बेटा तुम इसमें अच्छे हो, तुम ये बन जाओ, राइट। सो दिस इज पार्ट ऑफ आर लाइफ, ये हमारे साथ पक्का होगा। हर बुजुर्ग को ये लगता है कि मैंने समझ लिया है और तुम्हें नहीं समझ आ रहा है, तो मैं मेरी समझ तुम्हारे ऊपर डाल रहा हूं। बेस्ट पार्ट इज टू बी एबल टू बी सेल्फ अवेयर ऑफ आर सेल्फ, जो मैम बता रहे हैं हमारा 1 साल का जो कोर्स है उसमें क्या होता है, साल भर में हम अपने आप को पहचानने की कोशिश करते हैं, व्हाट एम आई गुड एट। ये सवाल का जवाब बहुत मुश्किल है कि मैं किसमें अच्छा हूं, मुझे पता ही नहीं क्या क्या चीजें हैं। सो अलग अलग चीजों के ऊपर हम बात करते हैं कि क्या आप लोगों से बात करने में अच्छे हो, क्या आप प्रोसीजरल चीज करने में अच्छे हो, क्या आप एनालिटिकल थिंकिंग में अच्छे हो, और उसको खुद को अवेयर होना ज्यादा बेहतर है, और फिर उसके रिलेटेड करियर क्या है, राइट। सो ये 3 चीजों के ऊपर हम बात करते हैं। लोगों की बात कही मैम ने कि आप लोगों से कौन कौन बात करते हैं, तो सभी बात करेंगे करियर के बारे में आपसे, चाहे वो विदिती हो, कृतिका हो, आपस में भी हम दोस्त लोग बात करते हैं, मीडिया वाले भी बात करते हैं। और यही नहीं, एक और चीज ख्याल रखिएगा, काफी सारे एजुकेशन काउंसलर्स भी आपसे बात करते हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली उनके एडवर्टाइजमेंट्स के थ्रू। ये भी आप समझेंगे कि काफी सारे आपके साथ हैं, आईआईटी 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 इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग, वो इतना बैंड बजाते हैं कि अपने दिमाग में इंजीनियरिंग पहले ही सेट हो जाता है, या फिर सीए सीए सीए, या हमारे पापा मम्मी के दोस्त या वो लोग भी काफी सारे बजाते हैं। तो उससे भी हमें आगाह रहना या अवेयर होना जरूरी है कि हम किससे बात कर रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, आपको जो भी करियर करना हो उस फील्ड में काम करने वाले व्यक्ति से आप डायरेक्ट बात करें। अगर आप आगे जाके सीए बनना चाहते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट है एक सीए को उठा के फोन लगाएं और उसको बोलें 3 चीजें। पहली चीज, मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूं, उसके जवाब दें। दूसरी चीज, एक दिन मैं आपके ऑफिस में बैठना चाहता हूं और आप दिन भर क्या करते हैं वो देखना चाहता हूं, जिसको शेडोइंग कहते हैं। तीसरी चीज, आपके पास मैं 3 महीने नौकरी कर सकता हूँ क्या? पैसे मत दीजिएगा, आप क्या काम करवाते हैं मुझसे करवाइएगा, मैं समझना चाहता हूँ कि ऑफिस एनवायरमेंट कैसे होता है सीए का। अगर आप ये 3 चीजें करते हैं तो आपको रियल इंफॉर्मेशन मिलता है कि उस ऑफिस में क्या होता है। आप जो भी बनना चाहें, साइंटिस्ट बनना चाहें, एक साइंटिस्ट को उठा के फला सुमित बोले जी, साइंटिस्ट। अभी हम रियल इंफॉर्मेशन लेते हैं। एवरीबॉडी विल से वन वर्ड, व्हाट व्हाट डू यू लुक फॉरवर्ड एज योर ड्रीम, वन सिंगल वर्ड। वी विल स्टार्ट विद विदिति। विदिति, व्हाट डू यू वांट टू बिकम, एनीथिंग यू हैव इन माइंड? आई वांट टू डू एन एमबीए। एंड व्हाई? सुमित जी, इफ यू I want to get in management because I want to see how things work backstage. We see everything going smoothly, but I want to see how that happens and I want to do it myself. Wonderful.
So is it MBA for event management backstage you want to see, or what backstage do you want to see, Viditi? Yes, things like we organize events, or someone like a CEO, they are running the company and they are running hospitals, and we see the product of their hard work, but we don't know what they are actually doing. So I want to see what actually happened, what goes into doing everything that happens. Wonderful. That's interesting that you want to see this. What are the other elements of career that you are looking at that you would think about? Let me. I think there is a possibility of a doctor because both my parents are doctors, and even though I have complete freedom of whatever career path I want to choose, the whole environment around my household is related to biology and medical sciences and everything. So I think that really does influence something about what I want to do. सो वेरी वंडरफुल. देखा मम्मी पापा क्या करते हैं, दैट इन्फ्लुएंसेस ऑलवेज अस. नथिंग रॉन्ग अबाउट इट. दैट्स अ गुड थिंग दैट वी हैव एन अपॉर्चुनिटी. और बिल्कुल ईस्ट और वेस्ट डायमेंशन आया, एक मैनेजमेंट और एक मेडिकल, द साइंस थिंग इन द चाइल्ड्स लाइक द हार्ट एंड माइंड. या सो सो सी द विदिति, इन्फ्लुएंस इज देयर. मैनेजमेंट, यस या मैनेजमेंट इन हेल्थ केयर could also be something which you could think of. If you don't want to be a doctor but you want to manage doctors, so that could be an MBA of healthcare as well, which is nowadays very prevalent. However, abhi aap 8th standard mein hai, so best thing to do, Viditi, is to look at all different career options apart from healthcare as well. And you can come back to healthcare, not denying that, but you should look at them, see what all happens. एंड डॉक्टर से तो आप बात करते ही हैं, घर वाले डॉक्टर से, बट यू कुड ऑल्सो टॉक टू सम अदर प्रोफेशनल्स एंड देन गेट सम इंफॉर्मेशन फ्रॉम देम बिफोर यू टेक अ डिसीजन. सुमित जी, कितने करियर ऑप्शंस होते हैं? जैसे जनरल सवाल है मेरा, हमें जैसे मुझे 2, 5, 10 ऐसे ध्यान आ रहे हैं मेरे बचपन में. आज की डेट में मैं आपसे सवाल करूं कि विदिति के लिए, कृतिका के लिए, वर्धन के लिए, त्वेषा के लिए, लक्की के लिए कितने करियर ऑप्शंस हैं? लेट्स आस्क देम. वर्धन, कितने करियर ऑप्शंस पता है आपको? त्वेषा, कितने पता है? जस्ट गिव अस अ नंबर, अप्रोक्सीमेटली कितने पता है? 30-35, मतलब एक ब्रॉड करियर ऑप्शन देखा जाए तो 10-12 फॉर मी ओके. दैट आई नो 15-20 अप्रोक्सीमेटली. विदिति, विदिति करियर ऑप्शन के लिए पहले पहले ये होता था कि जब पहले के जमाने में ना क्या होता था कि डॉक्टरी है, इंजीनियरिंग है, मतलब कि कुछ लिमिटेड थे 4 या 5 करियर ऑप्शंस ना. मम्मी पापा भी लाइक दिस वही बताते थे, या जो अंकल आंटीज हैं वो सब ना वही बताते थे. आज के टाइम पर कोई लिमिट नहीं, लिमिटलेस. अगर हम इंजीनियरिंग की भी बोले तो उसकी भी इतने पार्ट्स हो चुके हैं, इतने पार्ट्स, इतने लिमिटलेस करियर ऑप्शंस बहुत ज्यादा हैं, अनलिमिटेड. एक एक करियर की कई पार्ट्स हो चुके हैं कि हेल्थ केयर में भी आपको कई करियर्स मिल जाएंगे, किसी में भी. और सुमित सर अभी एक बात बोल रहे थे कि केजी में या 1-2 में भी लोग ये करियर्स की बात करने लगते हैं कि क्या करोगे, लेकिन मैंने ये देखा है कि कुछ लोगों का क्या होता है कि बच्चा पैदा होता है और वो बोलने लगते हैं कि हमारा बेटा डॉक्टर बनेगा, मेरा बेटा इंजीनियर बनेगा. उससे कुछ उसको अभी कुछ पता भी नहीं है दुनिया का, पहले से ही बोलने लगते हैं. Beautiful. Viditi, how many career options you are aware of, Viditi? How many career options? Like first of all, doctors is utmost top on my list. Then कितने नाम पता है? सिर्फ वो नाम पता है आपके लिए नहीं, जनरली कितने करियर के नाम पता है आपको? नंबर नंबर में 1, 2, 5, 10. It is pretty diverse to choose from, and I think I know about 15-10 options. Yeah, very true. So normally जो करियर कैटेगराइजेशन होता है, देर आर अराउंड 8 डिफरेंट करियर कैटेगरीज, और हर करियर में 500,000 करियर के नाम हो सकते हैं. सो ऑन एन एवरेज, जैसे लैंग्वेज की बात होती है ना, इतने सारे वर्ड्स होते हैं. So if we really look at language, there are thousands of words, but a normal human being uses around 500,000 words to 1,000 words. Pata nahi kitne words use karta hai depending upon his literacy. वैसे ही करियर को सिलेक्ट करते वक्त आपके आसपास के
आपको 400-500 करियर्स पता होने चाहिए, वहां से आप स्टडी करते करते अपने एक 5-6-10 करियर पे आए और उसमें से एक चूज करें. दिस इज द राइट मेथड. क्यों ये राइट मेथड है? क्योंकि फिर आपने डिसीजन मेकिंग इन्फॉर्म्ड डिसीजन मेकिंग ली है, बायस डिसीजन मेकिंग नहीं की है. सो नाहिदा मैम, आपके सवाल का जवाब ये है कि बच्चों को कम से कम 400-500 करियर स्टडी करने चाहिए कुछ हद तक. इतनी मेहनत नहीं लगती है, 8-9 स्टैंडर्ड से आराम से हो जाता है. एंड देन दे शुड कम टू 10 करियर्स एंड देन दे शुड चूज वन आउट ऑफ इट और टू आउट ऑफ इट टू फॉलो अप. That's something which is the process. अब मेरा आपसे एक सवाल और है. जैसे आपके पास वर्धन, त्वेषा ऑफ यू नो विदिति, कृतिका, लकी, तो एक साल के लिए ये आप इनसे क्या थिंकिंग जो आपका पाथवे है वेर इन यू नो देर इज क्रिएटिव एनालिटिकल जो जैसे आई वॉज क्वाइट इम्प्रेस्ड यू नो विद दिस और डूइंग बींग एनरिचिंग. तो ये जार्गन है या इनको और सिंपल वे में क्या एक्सपीरियंस होता है इन बच्चों को इस जर्नी में? बिल्कुल बिल्कुल. करियर के लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज शुरू होती है वो शुरू होती है थिंकिंग से. और हमारा जो थिंकिंग है, डिसीजन मेकिंग है, ये बहुत अच्छे से शार्पन करने के लिए हम सोचते हैं मैथ्स आ गया या साइंस आ गया या कुछ और हमने एप्टीट्यूड टेस्ट कर लिया या कर लिया तो हो गया. बट बेसिकली डिसीजन मेकिंग के लिए डाइवर्जेंट और कॉन्वर्जेंट थिंकिंग, जैसे अभी मैं बात कर रहा था 400 अलग अलग करियर के बारे में सोचो, दैट इज डाइवर्जेंट थिंकिंग, और उसमें से 10 करते हुए सिलेक्ट करो, दैट इज कॉन्वर्जेंट थिंकिंग. ये प्रोसेस कॉर्पोरेट में, ये प्रोसेस कॉलेज में और लाइफ में हमेशा यूज होगा. सो ये चीज से शुरुआत होती है. फिर एक बॉस का हमेशा डायलॉग होता है कि थोड़ा यार आउट ऑफ द बॉक्स सोचो. जब भी आप काम करोगे तो बॉक्स बोलेगा थोड़ा हटके सोचो. लकी सिर हिला रहा है क्योंकि उसने एक्सपीरियंस करना शुरू कर दिया है और बाकियों ने अभी नहीं किया है, लेकिन दिस इज समथिंग विच इज ऑलवेज देयर. तो वो क्या होता है हटके सोचना या आउट ऑफ द बॉक्स? तो क्रिएटिव थिंकिंग क्या होता है? क्रिएटिविटी इज नॉट अबाउट बींग आर्टिस्टिक या पेंट बनाना या चित्र बनाना, वो नहीं होता है. सिचुएशंस में क्या सोचना, सो थिंकिंग इज वन एलिमेंट. दूसरा एलिमेंट है लर्निंग टू लर्न. जितने हमारे ये 7th, 8th, 9th स्टैंडर्ड के स्टूडेंट हैं, इनको अगर ये लग रहा है कि 12th हो गया बस खत्म, कॉलेज में अपना ऐश करेंगे और पढ़ाई खत्म हुई, ग्रेजुएशन, उसके बाद पढ़ाई नहीं होगी, तो लकी से पूछ लीजिए. आज भी उससे अकाउंटिंग के टॉपिक्स अपडेट करने पड़ते हैं, हर साल टैक्स नया आता है. तो जितने मेरे ये अच्छे बड़े छोटे भाई और बहन है, इनको यह बात समझ लेना चाहिए, बॉयज एंड गर्ल्स, दैट लर्निंग इज गोइंग टू रिमेन फॉर लाइफ एंड वी हैव टू लर्न हाउ टू लर्न. इसके बाद टीचर्स भी नहीं रहने वाले, नाहिदा मैम भी पीछे छूट जाएंगी, मैं भी पीछे छूट जाऊंगा. यू हैव टू लर्न ऑन योर ओन. सो दिस इज द राइट टाइम टू लर्न हाउ टू लर्न. सो दिस इज द सेकेंड पार्ट ऑफ इट. आपकी ब्लेड शार्प हो गई है, थिंकिंग इज वंडरफुल. अब आपका अगला स्टेप है, लकी 2 मिनट में आता हूँ आपके पास. उसका अगला स्टेप है आपके पास कि आपको अब अपना बीइंग डेवलप करना है. थ्री वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स. एक है इमोशनल इंटेलिजेंट, गुस्सा होके गाली देके नहीं चलेगा, किसी ने डांट लगा दी चुपचाप बैठ के नहीं चलेगा. क्यों? क्योंकि ये अब कॉलेज वाली लाइफ या स्कूल वाली लाइफ नहीं है. सो आगे जैसे जैसे बढ़ोगे अपना इमोशनल कंट्रोल, इमोशनल इंटेलिजेंस बढ़ाना जरूरी है. एंड दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. आपके हेल्थ का ख्याल रखना जरूरी है. अभी तो माँ बाप उठाते थे, भगाते थे, आपका बहुत बढ़िया मेटाबॉलिज्म था, तो सब कुछ आप स्लिम ट्रिम हो. आगे जाके काम के जोर में या पता नहीं क्या क्या चीज में हमारा हेल्थ हम थोड़ा बुरा कर लेते हैं, वो नहीं होना चाहिए. एंड फाइनली एथिक्स, बचपन से हमें सिखाए गए हैं, बट वर्क लाइफ में एथिक्स डेवलप करना यानी स्पिरिचुअलिटी के साथ काम करना इम्पोर्टेंट. सो बीइंग आ गया. अब आते हैं तीसरे पे, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कम्युनिकेशन स्किल्स, बिहेवियर स्किल्स. समय पे पहुंचना, बीइंग ऑन टाइम एवरी टाइम, बीइंग आस्किंग क्वेश्चंस, अंडरस्टैंडिंग, लिसनिंग, अपना जो डिजिटल क्वेश्चन है वो इम्प्रूव करना. आप सब लोग अपने सोशल मीडिया पेज पे कुछ ना कुछ तो डालते होंगे, राइट? होगा ना सोशल, इंस्टा तो होगा, फेसबुक नहीं होगा तो आजकल, राइट? तो इंस्टा का आपका जो प्रोफाइल है या फेसबुक का आपका जो छुपा हुआ प्रोफाइल है शायद, जिस पे आप अपना फोटो नहीं डाले हो, वो आपका प्रोफाइल आपके इंटरव्यू के समय चेक किया जाता है कि आप सोशली कैसे हो. आप सिर्फ अपनी फोटोएं डालते हो या उसके अलावा कुछ अच्छी चीजें भी डालते हो जो अकल वाली है या जो कुछ है, या आपके कमेंट्स कैसे हैं सोशल मीडिया पे, वो भी चेक किया जाता है. तो आपका डिजिटल लाइफस्टाइल क्या है वो भी आपकी लाइफ के लिए आगे आता है. तो वो आ जाता है आपका बिहेवियरल पार्ट ऑफ इट. सो ये आ गया आपका डूइंग पार्ट. और फाइनली एनरिचिंग, यानी आप पैसा कैसे संभालते हो, आप अपने करियर को कैसे प्रोग्रेस करते हो. तो ये पूरा काइंड ऑफ आई वुड से 4 क्वेश्चंस इज होलिस्टिक डेवलपमेंट विच रियली हेल्प्स अस गो अ लॉन्ग वे इन आवर करियर. और अभी नहीं सीखोगे तो फिर जब काम करने लगोगे तो 8-10 घंटा काम करें या कॉलेज में पढ़ाई करें, उसके बाद में ये कब करें,
मुश्किल हो जाता है, तब बहुत कुछ लाइफ में एंजॉय भी करना होता है। अभी स्कूल के अंदर थोड़ा सा ज्यादा फोकस मार लें तो कॉलेज में थोड़ा रिलैक्स होंगे, क्योंकि अपने स्किल्स वुड हेल्प अस बी बेटर देन द अदर स्टूडेंट्स इन द कॉलेज। लकी, आप कुछ कहना चाह रहे थे? सॉरी सर, मैं ये बोलना चाह रहा था कि अभी आपने ये बोला कि मैंने भी बचपन से सुना था कि लोग ये बोलते कि बस 10वीं पास कर लो उसके बाद ऐसी ऐसे, फिर बोले 12वीं पास कर लो उसके बाद ऐसी ऐसे। लेकिन जब मैं अभी मैंने कॉलेज ज्वाइन किया और उसके बाद एक पार्ट टाइम जॉब भी मैं ज्वाइन कर लिया, तो मेरी जो स्ट्रगल उससे मैं ये सीख पाया हूँ, ये मुझे समझ आया है कि जो 12वीं तक को लोग बोलते हैं कि बस 12वीं तक पढ़ाई कर लो उसके बाद कॉलेज में पढ़ाई नहीं करनी पड़ेगी, तो मैंने ये एक्सपीरियंस किया कि वो ट्रेलर था, पिक्चर अभी शुरू हुई है और एक बहुत बड़ी पिक्चर बाकी है, वो सिर्फ ट्रेलर था और कुछ नहीं। एवरीवन इज रिक्वेस्टेड टू आस्क क्वेश्चन। लकी, बहुत सही बात है, लेकिन ये पिक्चर में मजा तब आता है जब हमको पता होता है कि हम पिक्चर कौन सी कर रहे हैं, कॉमेडी कर रहे हैं, थ्रिलर कर रहे हैं, और उस पिक्चर में हमने किस किस को चूज किया अपने साथ। आपके साथ आपके मेंटर्स का बहुत रोल होता है। आज की डेट में भी मेरे मेंटर्स हैं, लकी आपके लुकमान सर वो मेरे मेंटर हैं, डू यू नो दैट? एंड देर आर पीपल एंड मेंटर्स का रोल हमेशा होता है, लाइक सुमित जी इज अ मेंटर। वर्धन, आप भी कुछ CSR एक्टिविटी करते हो अपने इंस्टाग्राम पे, तो आप कितने लोगों के लिए एक एज अ लीडर हो, सो आई मीन टू से दैट। सो या एनीथिंग त्वेषा, कुछ इसमें डर तो नहीं लगा आज की बातों में? बहुत सारी बातें बताई हैं, लेकिन एक्चुअली मजेदार है ये जो, अगर ये बातें नहीं होंगी ना तो ऐसा हो जाएगा, ऐसे हम कंफ्यूज रहेंगे। यू आर सीइंग दिस वायर, तो अभी व्हेन त्वेषा इज लाइक अ रोज एंड व्हेन विदिति इज लाइक अ फ्लावर, यू नो सनफ्लावर और विच वन, यू नो येलो कलर, सो देन लाइफ बिकम दैट चार्मिंग जो हमारी फेस पे होती है, हमारी एक्टिविटीज पे होती है। इसलिए हम ये कॉन्वर्सेशन कर रहे हैं। आज से आप सोचोगे, पहले सोचा नहीं था। सब क्वेश्चंस पूछो, एक एक सवाल तो बनता है सर का, डरावना सवाल पूछो, थोड़ा सा ऐसा सवाल जिसे डर लगे जवाब देते हुए सुमित सर को या मुझे, जो दूसरे बच्चों को लगता है। सर, जैसे आपने बोला करियर चॉइसेस अभी अपने पास बहुत सारी है, लेकिन प्रॉब्लम ये फेस होती है कि अब पेरेंट्स आपको फोर्स करते हैं कि आपको ये करना है, क्योंकि शायद उनकी भी गलती नहीं है, दे हैव एक्सपीरियंस समथिंग, तो उनके लिए शायद वो बहुत डिफिकल्ट होगा, तो वो सोचते कि नहीं कराना है हमें अपने बच्चों को ऐसा। जैसे अगर किसी का पेरेंट बिजनेस लाइन में है तो उनको पता है बिजनेस की स्ट्रगल क्या है, तो वो चाहते हैं, उनका ड्रीम होता है कि बच्चा कोई बहुत बड़ी कंपनी में जॉब करे, सिक्योर फ्यूचर हो उसका, गवर्नमेंट जॉब करे, ताकि उसे ये टेंशन ना झेलनी पड़े। लेकिन ये एक प्रॉब्लम फेस होती है, जैसे मेरे साथ भी हुआ है बहुत बार, पहले होता था कि मैं अपने पेरेंट्स को समझा नहीं पाता कि मुझे ये चीजें करनी है और मुझे या तो बिजनेस करना है और मेरा मन है ये चीज करने का, तो वो कैसे करे जिससे हम उनकी फीलिंग्स भी हर्ट ना करें और है ना, जैसे और उनको समझा भी पाए कि मम्मा ये चीजें है और अपन कुछ भी बन सकते हैं, तो उसके लिए आप एक बार बताइए। सो वंडरफुल क्वेश्चन वर्धन, वेरी क्लैरिटी ऑफ थॉट। मेरा प्रॉब्लम स्टेटमेंट आपने बिल्कुल क्लियरली डिफाइन करके बोला, सो नाइस ऑफ यू बॉयज गर्ल्स, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट लर्निंग थिंग फ्रॉम वर्धन, यू शुड डू, कि आपको अपना प्रॉब्लम स्टेटमेंट बोलते आना चाहिए। एंड वर्धन, यू हैव डन द फर्स्ट स्टेप वेरी क्लियर, कि आपने अपना प्रॉब्लम स्टेटमेंट बोल लिया। अब इसका सोल्यूशन की बात करते हैं। वेन एवर यू वॉन्ट टू कम्युनिकेट समथिंग टू समवन, किसी को कोई चीज कन्विंस करनी होती है, सो देर आर टू थिंग्स टू लुक एट। वन इज द एडवांटेजेस एंड सेकेंड इज द डिसएडवांटेजेस, एंड इफ देर आर टू थ्री ऑप्शंस, तो उसको बिल्कुल उसी तरह से एक के साइड में एक लिख लीजिए और उसके नीचे लिखिए एडवांटेज, उसके नीचे लिखिए डिसएडवांटेज। जैसे मुझे बिजनेस करना है तो बिजनेस करने के लिए मेरे क्या चैलेंजेस हैं, ये डिसएडवांटेज हो गए, और क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, ये एडवांटेज हो गए, ये लिख लिया। बाद में उसके साइड में लिखा मुझे IAS ऑफिसर बनना है, तो IAS ऑफिसर बनने के क्या चैलेंजेस हैं और क्या एडवांटेजेस हैं। फिर कहा प्राइवेट कंपनी में जॉब कर लो, उसके लिए क्या चैलेंजेस हैं और क्या अपॉर्चुनिटीज हैं। ये एक टेबल बना लीजिए, वो टेबल के अंदर कॉस्ट भी डाल दीजिए, वो टेबल के अंदर आप कितने साल एफर्ट्स लगेंगे वो भी डाल दीजिए, कितने लोग अप्लाई करते हैं और मैं बन पाता हूँ वो भी डाल दीजिए, कितना कमा सकूंगा वो भी डाल दीजिए। ये आपने एक बार टेबल बना लिया तो एक तो हमें खुद को क्लैरिटी हो जाती है, और फिर दूसरा वो टेबल को हाथ में पकड़ के जब मम्मी से पापा से बात करते हैं तो बोलते हैं यार ये बहुत पढ़ा लिखा वाली बात कर रहा है, ठीक है अब तेरे को जो डिसीजन लेना है तू ले,
मम्मी पापा का सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है? मम्मी पापा का प्रॉब्लम यह है कि मेरा बेटा सोच रहा है कि नहीं सोच रहा है, मेरा बेटा दिमाग लगा रहा है कि नहीं लगा रहा है, मैं उस पे कॉन्फिडेंस कैसे करूं कि इसने सोचा है। लेकिन जिस दिन आप इस तरह से एक चार्ट बना के कागज पे लिख के बात करना शुरू करोगे, वो बोलेंगे बेटा हमारा काम पूरा हुआ, अब तू सोचने लग गया है, टेक योर डिसीजन। एंड दिस इज व्हाट वी वांट आवर चिल्ड्रन टू डू, दिस इज व्हाट आई हैव स्ट्रगल्ड विद माय सन टू डू एज वेल। मैं हमेशा उसको बोलता था मेरे को डिसीजन नहीं लेना है तेरे लिए, ये सवाल है इनके जवाब ढूंढ, तुझे आंसर मिल जाएगा। सेम थिंग इज व्हाट Nahida ma'am does. She coaches you. Coach करना मतलब क्या है कि आपके पास सवाल फेंकते हैं, आप उसके answers ढूंढो, आपको आपका answer मिल जाएगा। हम जो साल भर करियर कोचिंग करते हैं उसमें भी हम यही करते हैं। आप क्या बनना चाहते हो? मेरे पास आते हैं बच्चे, बोलते हैं मुझे ये बनना है, कौन सा कॉलेज अच्छा है? मैं बोलता हूँ होल्ड कर, पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि कॉलेज सर्च करने के क्या पैरामीटर्स हैं, और मैं वो पैरामीटर्स डिस्कस कर लेता हूँ, वो सामने दे देता हूँ। बोलता हूँ अब इन पैरामीटर्स के बेस के ऊपर तू कॉलेजेस की इन्फॉर्मेशन निकाल, तुझे खुद पता चल जाएगा कौन सा कॉलेज बेटर है। And they find their answers. This is what you have to do over there. Just put it there. They will not be worried. They will be happy. वो आके दुआएं देंगे Nahida ma'am को भी कि तुमने मेरे बच्चे को पता नहीं क्या किया एक live program में कि पूरा ज्ञानी बना दिया. Do it that way. That's something which is wonderful. Yeah. See, we are opening all doors. और जब हम parents का हमारे साथ interaction होता है, तो parents के लिए भी बहुत चीजें open up होती हैं. Because somewhere they are very concerned. और त्वेषा के सामने जब वो चीजें होती हैं जो त्वेषा को पसंद है, तो फिर त्वेषा को मजा आता है। एंड इट इज सेम लाइक विदिति। सो दिस इज ऑल, कोई आपको बता नहीं रहा है, उल्टा आपसे पूछा जा रहा है, आपको मौका दिया जा रहा है, आपको एक्सपीरियंसेस दिए जा रहे हैं। तो ये मौके स्कूल में नहीं मिलते हैं। स्कूल में सब एक अलग अलग माइंड सेट के बच्चों को एक तरीके से ही बात की जा रही है, एक ही उनको मार्क्स पे ही आंका जाता है कि इफ समबडी इज गुड इन समथिंग सम मार्क्स, so like the person is supposed to be good or interested in that subject. So but certainly जैसे कहते हैं ना, कोई सचिन तेंदुलकर भी है, कोई इसमें like creative artist है, so these are all background people. तुम में से कोई politician भी बनेगा कोई बहुत बड़ा, I look forward. That is why I'm saying this, because India needs good leaders, and parents are always open for conversations. And they are our biggest well-wishers. और आप कम्युनिकेशन ही तो सीख रहे हो एक साल, कि आपको इफेक्टिव कम्युनिकेशन कैसे करना है। Yes, Viditi, anything you want to ask? Tvesha? Kritika? कुछ तो पूछो before we end the session. चलिए, I'll ask a question to all of them. मैं पूछ लूँ Lucky? So guys, all 8, 9, 10 standard boys and girls, not for Lucky, for you guys. First step is to look at around 400 plus careers. Nahida ma'am will send you a career chart, jiske andar 400 plus career ke options rahenge. Look at that and ask yourself a question. First question, this career give me enough money for my current lifestyle? मेरा दिन महीने का जो खर्चा चलना है, जब मैं कमाने लगूंगा, आज अगर मैं घर में 2-2.5 लाख रुपया खर्चा है, 1 लाख रुपया खर्चा है घर चलाने का, तो जब मैं कमाने लगूंगा तब उससे डबल हो जाएगा, उतना ये पैसा देगा क्या करियर ऑप्शन? दैट इज द फर्स्ट क्वेश्चन टू आस्क। सेकेंड, विल दिस करियर, कैन आई वर्क ऑन इट कंटिन्यूअसली विदाउट गेटिंग बोर्ड? काम करते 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 कभी थकता नहीं हूं, कोई मुझे बोलने की आवश्यकता नहीं है, ये वो करियर ऑप्शन है क्या? एंड थर्ड, कैन आई लर्न द स्किल्स जो इस करियर में रिक्वायर्ड है? क्या वो कौशल में सीख सकता हूँ अच्छे से, आसानी से सीख सकता हूँ? ये तीन सवाल अपने बारे में पूछना है, और उस करियर रिलेटेड जितनी इंफॉर्मेशन चाहिए है वो इंफॉर्मेशन सही लोग जो करियर में काम कर रहे हैं उन्हीं लोगों से पूछ के बात करके सीखनी है। और आपके मम्मी पापा के फ्रेंड्स में बहुत लोग होंगे, नहीं होंगे तो मेरे और Nahida ma'am के उसमें है, टेल अस, वील कनेक्ट यू टू दोज पीपल। दिस इज द वे ऑफ सिलेक्टिंग योर करियर, द वे ऑफ सिलेक्टिंग योर करियर। थैंक यू सो मच, या थैंक यू सो मच त्वेषा एंड वर्धन, लक्की, विदिति, कृतिका। आई वॉन्ट टू रियली अक्नॉलेज ऑल ऑफ यू दैट बींग हियर इन अ लाइव सेशन इज नॉट ईजी, एंड यू हैव कॉन्ट्रीब्यूटेड टू सो मेनी पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स। बिलीव मी, यू डोंट नो, बट आई नो दिस इज अ स्पार्क विच वी आर लाइटिंग, एंड लुक फॉरवर्ड, just be in touch, in communication, and let us enjoy this journey together, so that everything is so interesting and it makes us happy. That's the intention of today's talk.
दैट नथिंग इन लाइफ शुड बी बोरिंग. स्टडीज भी बोरिंग नहीं होनी चाहिए, करियर भी बोरिंग नहीं होना चाहिए. सो थैंक यू एवरीवन. थैंक यू सुमित जी. यू डिडंट इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, सो एवरीबडी नोज ही इज द फाइनेंशियल डॉक्टर हियर फॉर ऑल स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स एंड अ करियर आई शुड से somebody to look upon for a right advice. And thank you everyone for being here. Thank you.